Okay, we're discussing structure of atom, in which we already discussed. In this structure of atom, we discussed the Rutherford model, right? Again, after that we discussed about the Rutherford model, and then we discussed the Niels Bohr, and the sum of the terms we discussed, that is the atomic number and the mass number, and right? Now we will see, because in exam the systematic representation of the आपको elements की बनाने के लिए we will ask you. So that is according to the Niels Bohr's model. We will use the formula of the Niels Bohr. Arrangement of electrons in first 18 elements we will discuss. मतलब the representation of electrons like elements की. ठीक है, यहाँ पे हम लोग discuss करेंगे arrangement of electrons in, ठीक है, arrangement of electrons in first 18 elements we will discuss. By the formula, which formula we will use, that is given by the Niels Bohr, 2n square. As I told you, the 2n square, the formula we discuss about 2n square. ठीक है, so what is this 2n square? 2 into 1 square, that is equal to 2 into 1 equal to 2. The first shell may n is equal to 1, that is k shell. 2 electrons are there. Then 2 into 2 square, that is 2 into 4, 8. 2 into 3 square, 2 into 9, that is 18. Right? But in this case, as already we discussed, the first 18 elements, there are the two exceptions, that is the potassium and calcium, in which we will show 8 electrons in the third shell, because maine kal parso bhi bataya tha कि दे विल नॉट रेडिएट, मतलब दे विल नॉट गेन और लूज एनर्जी. व्हेन दे आर मूविंग दे विल नॉट गेन और नॉर लूज एनर्जी, एक्सेप्ट व्हेन दे जंप फ्रॉम द फर्स्ट, मतलब वन एनर्जी लेवल टू द अनदर. ये मैंने पहले भी बताया आपको कि व्हेन द इलेक्ट्रॉन्स आर रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस दे विल नॉट लूज नॉर गेन एनर्जी. But in some of the cases when they will jump from one electron, मतलब one shell to the another shell, then they will. ठीक है, so इस case में भी जहाँ पे हमने potassium and calcium करना है, इस case में भी हमारे पास ये reason होता है कि when we are making like a first shell, second shell, ठीक है, and then this third shell, ठीक है, according to the Niels Bohr यहाँ 2, 8, 18 होने चाहिए. लेकिन हम दो cases ऐसे करेंगे in which we will not take the 18, तो वहाँ पे क्या होता है, like this. ठीक है, एक जगह पे इट स्ट्राइक्स, इट कंबाइंड, तो दो इलेक्ट्रॉन्स जो उस शेल में जाने थे वो जंप कर जाए. गेटिंग माय पॉइंट? जो थर्ड शेल में 1, 2, 3 थर्ड शेल में जो 18 आने थे, उस केसेस में पोटेशियम एंड कैल्शियम दे विल जंप ओवर देयर. ठीक है, नाउ वी विल सी द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द एलिमेंट्स, रिप्रेजेंटेशन ऑफ लाइक इलेक्ट्रॉन्स. ऑल ऑफ यू नो I, hello, listen, BBC, news of France, Naga, Naga, magistrate, all city, culture, here, arithmetic paper, here. These are the first 20 elements. ठीक है जी, these are the first 20 elements that we know. ठीक है, अब I told atomic number, that is equal to the number of the protons. Now we will do the arrangement of the electrons. We already discussed in the third chapter, right? This is 1, 2, then 2, 1 electronic configuration, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6. 2, 7, 2, 8. When we will ask you to draw the representation, then you have to write down electronic configuration also. This is called electronic configuration.
and but we will write down in the short form, we will write EC. Okay, we will write EC and we will arrange the electrons. आपको ये क्वेश्चन 2 मार्क्स में दे देते हैं, show the arrangement of the electrons. But depend upon, जैसे कल मैंने एक चीज बताई थी कि when we are writing, suppose I am taking the helium. तो helium के लिए we will write down the symbol. ठीक है, atomic number 2, electronic configuration is की जाएगी 2. So you will make like this. फर्स्ट शेल में ही रहेंगे ये, ठीक है जी. एंड यू विल मेक लाइक दिस, यहाँ प्रोटॉन को शो कर दो पॉजिटिव एंड वन टू इलेक्ट्रॉन्स आर वी, ठीक है. देन इन केस ऑफ द वी विल एड ऑन, आपको ये फर्स्ट 20 एलिमेंट की सबकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एंड द रिप्रेजेंटेशन ड्रॉ करनी है. ऑब्वियसली यू हैव टू ड्रॉ ऑल द फर्स्ट 20 एलिमेंट्स, देयर रिप्रेजेंटेशन. देन हीलियम के बाद लिथियम, दैट इज 3, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2-1, पॉजिटिव न्यूक्लियस इज डिनोटेड बाय पॉजिटिव 1-2. सेकेंड शेल में देयर इज 1 इलेक्ट्रॉन, यू हैव टू शो लाइक दिस. ये आपको फर्स्ट 20 एलिमेंट्स के बनाने हैं. इवन यू कैन राइट इन दिस फॉर्म ऑल्सो, ए शेल में 2, एल शेल 1, ठीक है. ठीक है, यू कैन लिथियम, देन बेरिलियम 4, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इन ए और एल शेल 2-2. सो यू हैव टू ड्रॉ न्यूक्लियस, पहले शेल में 2 इलेक्ट्रॉन, दूसरे शेल में भी 2 इलेक्ट्रॉन, ठीक है. इसी तरह से ये बेरिलियम बोरोन, दैट इज 5-2-3, ठीक है. पहले शेल में 2, दूसरे में 1-2, ठीक है. इसके बाद कार्बन, दैट इज 6, एंड यू हैव टू ड्रॉ 1-2, पहले शेल में, दूसरे में 2. मैंने पहले भी बताया था, ड्रॉ लाइक दिस, पहले ये ऊपर और नीचे, देन साइड्स पे, फिर उसके बीच में, तो ना स्पेसिंग सही रहती है. कार्बन, इसी तरह से आप आगे बनाते जाओगे, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ठीक है. देन आई एम जस्ट मेकिंग द नियॉन, सो नियॉन बना लेते हैं पहले, दैट इज 10, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन के, एल शेल 2 और 8, पहले शेल में 2, दूसरे में 1-2-3-4-5-6-7-8, ठीक है. इन केस ऑफ द सोडियम, इन केस ऑफ सोडियम दैट इज 11, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन के शेल, एल शेल 2-8-1 विल गो इन द एम शेल, 1-2-1-2-3-4-5-6-7-8, एंड देन थर्ड शेल सोडियम दिया है, तो आपने इसको रिप्रेजेंटेशन लाइक दिस, इफ आई एम सेइंग एन ए पॉजिटिव एंड ड्रॉ द रिप्रेजेंटेशन, एन ए पॉजिटिव एंड यू हैव टू रिप्रेजेंट, देन यू विल राइट डाउन, अब इसका एटॉमिक नंबर हो गया या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसकी हो जाएगी 2-8, because plus 1 indicates that it loses its 1 electron. तो आप ये प्रोटॉन, पहले शेल में 2, सेकेंड शेल में 1-2-3-4-5-6-7-8,
अब यहां से Na और Na पॉजिटिव, Na के वहां पे थे 11, Na पॉजिटिव हो गया 10, 10 इलेक्ट्रॉन्स आर देयर, तो एक शेल कम बनाना है। ये जरूर ध्यान रखना है कि इफ देयर इज एनी चार्ज ओवर देयर देन द रिप्रेजेंटेशन शुड बी लाइक दिस। ठीक है, एक और बना लेते हैं पोटेशियम या कैल्शियम का। पोटेशियम दैट इज 19 एटॉमिक नंबर, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन 2A8-1, इट विल नॉट फॉलो द 2n स्क्वायर फार्मूला। मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, इन केस ऑफ पोटेशियम एंड कैल्शियम इट विल नॉट फॉलो द 2n स्क्वायर फार्मूला बिकॉज अकॉर्डिंग टू द 2n स्क्वायर फार्मूला देयर शुड बी 18, बट पोटेशियम एंड कैल्शियम इट विल नॉट फॉलो। सो फर्स्ट शेल दैट इज हैविंग 2 इलेक्ट्रॉन्स, सेकेंड शेल दैट इज हैविंग 8 इलेक्ट्रॉन्स, थर्ड शेल इट इज हैविंग 8 इलेक्ट्रॉन्स, एंड द फोर्थ शेल दैट इज हैविंग 1 इलेक्ट्रॉन। यू हैव टू ड्रॉ लाइक दिस। एंड पोटेशियम एंड कैल्शियम दे विल नॉट 18, दे विल नॉट फॉलो द 2n स्क्वायर फार्मूला। मतलब वी कैन आस्क यू द क्वेश्चन की राइट डाउन द इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट ऑफ एल्यूमिनियम, हाउ मेनी न्यूट्रॉन्स डज एन एटम एल्यूमिनियम कंटेन। चलो एक ये भी करके देख लेते हैं क्वेश्चन। इफ द क्वेश्चन विल कम लाइक दिस, एन एल्यूमिनियम शो द राइट डाउन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ एल्यूमिनियम, राइट down electronic configuration of aluminium aluminium ki electronic configuration likho, how many neutrons does an atom aluminium contain, how many न्यूट्रॉन्स डज एल्यूमिनियम कंटेन। इसमें कितने न्यूट्रॉन्स है, इफ इट्स मास नंबर इज 27, इफ इट्स मास नंबर इज 27, यानी कि अब एल्यूमिनियम की आपको गिवन है 13 एंड मास नंबर 27। ठीक है, तो आपने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन यू विल राइट 2A3। ठीक है, यू विल ड्रॉ द डायग्राम आल्सो रिप्रेजेंटेशन। इन फर्स्ट शेल 2 इलेक्ट्रॉन्स, सेकंड शेल 8 इलेक्ट्रॉन्स, इन थर्ड शेल दैट इज 1, 2, 3 इलेक्ट्रॉन्स। Now you have to calculate the number of neutrons. So what is the formula? Mass number is equal to the number of protons plus number of neutrons. Mass number 27 given hai. Protons kitne hote hain? That is equivalent to the atomic number. That is 13 plus n. 27 minus 13 equal n. नंबर ऑफ द न्यूट्रॉन। आपको कंबाइंड क्वेश्चन वी विल आस्क। ठीक है, यहां पे इफ आई विल मॉडिफाई दिस क्वेश्चन तो आई कैन आस्क कि इफ एल्यूमिनियम लूजेस इट्स इलेक्ट्रॉन 3 इलेक्ट्रॉन्स एंड एक्वायर्स अ 3 पॉजिटिव चार्ज, व्हाट इज इट्स कॉन्फिगरेशन एंड द नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। देखो कॉन्फिगरेशन तो हो जाएगी 2A3, इसने लूज कर दिए, बट द न्यूट्रॉन्स विल रिमेन सेम बिकॉज मास नंबर चेंज नहीं हुआ। ठीक है,
ठीक है, दो टर्म्स और लिख लो यहाँ पे, वन इज वैलेंस शेल, सेकेंड इज वैलेंसी, टू टर्म्स यू विल राइट डाउन हियर। आफ्टर दैट हमारा बहुत छोटा सा टॉपिक रह गया है, आइसोटॉप, आइसोबार्स एंड एवरेज एटॉमिक मास, ये तीन टॉपिक्स हमारे पास रह गए हैं, आइसोटॉप, आइसोबार्स एंड कैलकुलेशन ऑफ द एवरेज एटॉमिक मास। ठीक है जी, आगे लिखो एक डेफिनेशन, एज आई टोल्ड वैलेंस शेल, राइट डाउन द टर्म मीनिंग वैलेंस शेल, राइट डाउन the outermost shell of an atom, the outermost shell of an atom is called valence shell, is called valence, इसके बाद लिखो वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है, टर्म लिखो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, राइट डाउन वैलेंस इलेक्ट्रॉन, द इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन द आउटर मोस्ट शेल, द इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन एन outermost shell is called valence electrons, ठीक है, जैसे एल्यूमिनियम का ही ले लें तो इसके हो गए 2, 8, 3, तो इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 3, इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 3, the electrons that is present in the outermost shell, that is called valence electron. अब एक और टर्म लिखो valency, write down the term valency, the combining capacity of an element, the combining capacity of an element is called its valency. Okay, जैसे इस केस में एल्यूमिनियम का ही लेते हैं अगर हम, तो इसमें हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2, 8, 3, अब ये जो 3 है, when it will lose 3 plus, तो covalency क्या हो गई? ये. The combining capacity of an element is called its valency. और इधर you can also do 8 minus 5 करके निकाल. No, sorry. You can also calculate the valency number of valence electron को minus कर दो. ठीक है, नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन को माइनस कर दो, जैसे इन केस ऑफ द नाइट्रोजन, अगर मुझे वैलेंसी निकालनी है नाइट्रोजन, है ना, तो मेरे पास कितने होते हैं, 7, 2, 5, है ना, तो हाउ वी विल कैलकुलेट द वैलेंसी, 8 minus 5, दैट इज 3 इज इट्स वैलेंसी, आप माइनस कर सकते हो, जैसे नियॉन है, नियॉन की निकालनी है, एटॉमिक नंबर 10 है, है ना, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2, 8, सो 8 minus 8, तो वैलेंसी क्या हो गई, 0, दैट इज द कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ एन एलिमेंट इज कॉल्ड इट्स वैलेंसी, कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ एन एलिमेंट इज कॉल्ड इट्स वैलेंसी, एनी डाउट regarding one point, now this is clear. As I told, the three topics left, isotope, isobars and average atomic mass. Now let's discuss the isotopes. Isotopes. Okay?
अब मैंने इसको याद रखने के लिए इजी सा वे बताया करा हुआ है, टॉप में चेंज, ठीक है, आइसोटॉप टॉप में चेंज, ठीक है, मतलब क्या है इसका, आइसोटॉप्स आर द एटम्स ऑफ, राइट डाउन, मैं पहले ये लिखती हूँ, मैं पहले एग्जांपल देती हूँ, सपोज मैं ये लिखती हूँ 1H1, 1H2, 1H3, है ना, वी ऑलरेडी डिस्कस, नीचे क्या होता है उसका एटॉमिक नंबर, ऊपर क्या है मास नंबर, एटॉमिक नंबर मास नंबर, एटॉमिक नंबर मास नंबर. As I am telling, how we can learn it, top may change. So what is the definition? Isotopes are the atoms of the same element. Ye dekho, isotopes are the atoms. ठीक है, atoms है, ध्यान से देखो इधर, atoms of the same element. सेम एलिमेंट के एटम्स लिए मैंने, हैविंग सेम एटॉमिक नंबर बट डिफरेंट मास नंबर, बट डिफरेंट मास नंबर, उसको हम क्या बोलते हैं, आइसोटॉप्स. Isotopes are the atoms of the same element having same atomic number but different mass number, that is called isotopes. अब इसमें क्या है? These are the isotopes of hydrogen. ये क्वेश्चन आपको आ जाता है, isotopes of hydrogen. These are 1H1, 1H2, 1H3. इसका नाम है protium. Its name is deuterium and its name is tritium. Isotope of hydrogen is having protium, deuterium, tritium. In your back exercise or I think the index question, na, they use the term HDT. So HDT kisko represent kar rahe hain? प्रोटियम, ड्यूटेरियम एंड ट्रिटियम, बिकॉज उन्होंने प्रोटियम को एच से ही शो कर दिया, टी को ड्यूटेरियम एंड टी इज ट्रिटियम. एचडीटी रिप्रेजेंट्स द आइसोटोप ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, आइसोटोप ऑफ हाइड्रोजन इज एचडीटी, दैट इज प्रोटियम, ड्यूटेरियम एंड ट्रिटियम, 1H1, 1H2, 1H3. Is it clear? और एग्जाम्पल लिखो. अच्छा, आप इनमें what is the difference? If the mass number changes, so we can see the number of the neutrons in all these cases will be varying. जैसे ये देखो, अब इसमें हमारा फार्मूला क्या था? Mass number is equal to the number of proton plus number of neutron, है ना? अब इस केस में कितने हैं प्रोटॉन? न्यूट्रॉन निकालना है मुझे, मास नंबर 1, प्रोटॉन भी 1, एंड कितने हुए 1 माइनस 1, दैट इज 0, है ना. इस केस में 2 1 प्लस n 2 माइनस 1 इक्वल n 1 न्यूट्रॉन. इस केस में 3 केसेस में न्यूट्रॉन्स वेरी करते, जैसे हमने पीछे रिप्रेजेंटेशन करी ना, तो हम जब शेल बनाते हैं तो हम उसके अंदर ऐसे भी लिखते हैं, 1 प्रोटॉन 1 न्यूट्रॉन ऐसे भी लिखते हैं. ठीक है, और लिखवा देती हूँ आइसोटॉप. इज इट क्लियर बेटे? Isotope definition में change easily learn कर लो. Top में change, isotope are the atoms of the same element having same atomic number but different mass number. और example लिखो, 6 carbon 12, 6 carbon 14, 17 chlorine, 35
17 क्लोरीन 37, ये भी दो है ठीक है। और आप लिख सकते हो 92 यूरेनियम 235, 92 यूरेनियम 238, यू इंडिकेट यूरेनियम, यू इंडिकेट्स यूरेनियम ठीक है। मैं इसलिए ये बताया है बिकॉज वी कैन आस्क यू टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, तो आप दोनों के नंबर ऑफ न्यूट्रॉन बता सकते हो। नीचे एटॉमिक नंबर है, अपर साइड दैट इज द मास नंबर। और भी लिख सकते हो 8 ऑक्सीजन 16 और 8 ऑक्सीजन 18, 8 ऑक्सीजन 16, वैसे में इसके तीन भी होते हैं, 8 ऑक्सीजन 16, 8 ऑक्सीजन 18, 17, 18 भी होते हैं। इज इट क्लियर? ठीक है, इज दिस पॉइंट क्लियर बेटा? तो मैं आगे चलू, दीज आर द डिफरेंट आइसोटॉप। We can also calculate the number of neutron. अगर वहाँ पे भी question आता है, so you can easily write how many number of neutrons are there. Calculate in this case. अगर मैं uranium का बोल रही हूँ कि कितने neutrons vary कर रहे हैं in both the cases, identify the number of the neutrons present. So how we will calculate? हम ले लेंगे mass number equal to number of protons plus number of neutrons. Mass number 235, 92 is this and neutron 235 minus 92, that is then 143, है ना? बट इन दूसरे केस में हम क्या करेंगे, 238 माइनस 92 146। इन बोथ द केसेस डिफरेंट न्यूट्रॉन्स आर प्रेजेंट, 92 यूरेनियम 235 इज हैविंग 143 एंड 38 आइसोटोप इज हैविंग 146। सो बाय दिस वी कैन कैलकुलेट। इज इट क्लियर बेटे? But why the isotopes? है ना, isotope हम discuss कर रहे हैं कि these are the isotopes which are having the different mass number. Because different isotopes perform different functions. Like अगर मैं इन्हीं दो के example लूँ, that means the applications or uses of the isotope where these isotopes are used. So these are according to the number of the neutrons or the mass number they are having different uses. जैसे जो 92 यूरेनियम 235 है ना, दैट इज यूज टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी इन न्यूक्लियर रिएक्टर प्लांट, जबकि 238 आइसोटोप नहीं यूज होता ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ द डिफरेंट मास नंबर। मास नंबर की वजह से दे आर हैविंग डिफरेंट यूजेस, डिफरेंट एप्लीकेशंस ठीक है। दैट वी विल डिस्कस द एप्लीकेशंस ऑफ द आइसोटोप। सो हाउ वी कैन कैलकुलेट, आई टोल्ड यू ठीक है जी। Any doubt?